نگار صبح بهارم، حریق آتش هجران، حضور ناطق قرآن، خدا کند که بیایی، خدا کند که بیایی. گله همیشه بهارم، نوای نای نیستان، زمین روشن باران، خدا کند که بیایی، خدا کند که بیایی. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. میرا اس دن کا بیان تقلید کے بارے میں ہے. ابھی تقلید کی بحث موجود ہے، انشاءاللہ اسی تقلید کے بارے میں میں بحث کرنا چاہتا ہوں جو میرے پاس ہے. تقلید سب سے پہلے انسان مکلف، جب انسان مکلف بن جاتا ہے، یعنی لڑکا 15 سال مکمل ہو جاتا ہے، لڑکے کا 16 سال میں داخل ہو جاتا ہے، مکلف کہا جاتا ہے، اور لڑکی کا 9 سال مکمل ہو جاتا ہے تو 10ویں سال میں داخل ہو گئی تو مکلف کہا جاتا ہے. تو مکلف انسان عاقل بنتا ہے. مکلف اللہ کے مخلوقات بہت ہے، انسان ہے، حیوانات ہے، جانور ہے، پرندے ہیں، ان کو مکلف نہیں کہتے ہیں، صرف انسان کو مکلف کہتے ہیں، کیونکہ یہ انسان، اے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف مخلوقات بنایا، یعنی اشرف مخلوقات بنا کر پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے. اس انسان میں کوئی قیمتی جوہر اللہ نے ڈال دیا ہے، اس قیمتی جوہر کے ذریعے انسان اشرف المخلوقات ہو گیا. وہ قیمتی جوہر کیا ہے؟ عقل ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان میں عقل دی ہے، اس لیے انسان مکلف ہوتا ہے، دوسرے حیوانات، دوسرے جانور مکلف نہیں ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے انسان ایسا نہیں چھوڑا ہے، جب اللہ نے اس قیمتی چیز کو انسان میں ڈال دیا ہے، اس کے اوپر کچھ تکلیفات اللہ نے مقرر کیا ہے. کچھ تکلیفات ان میں سے کچھ انجام دینے والی چیزیں ہیں، ان میں سے کچھ چھوڑ دینے، ترک کرنے والی چیزیں ہیں، ان کو احکام خمسہ کہتے ہیں: واجبات، محرمات، مستحبات، مکروہات، مباحات. یہ 5 چیزوں میں سے جو انجام انسان دیا جاتا ہے، واجبات انجام دینا ضروری ہے، یعنی جن کو انجام دے دے تو اللہ ثواب دے گا، اجر دے گا، انجام نہ دے تو عقاب کرے گا، اس کو واجبات کہتے ہیں. اگر انجام دے دے تو عقاب کرے گا، انجام نہ دے تو ثواب ملے گا، اس کو محرمات کہتے ہیں. اگر انجام دے دے تو صرف دنیاوی ثواب، دنیاوی مصالح امور اس کے اچھے ہو جاتے ہیں، اس کو مستحب کہتے ہیں، یعنی اس کو کرنا اچھا ہے، شریعت کے نظر میں مستحب ہے. جن چیزوں کو نہیں کرنا چاہیے، یعنی نہ کرنے میں مصلحت ہے، اگر کرے تو کچھ نہ کچھ مستحب یہ ہے، اگر کرے تو ثواب ہے، نہ کرے تو گناہ نہیں ہے. مکروہ وہ ہے اگر نہ کرے تو کچھ نہیں ہے، کرے تو گناہ ہے. گناہ معنی یعنی دنیاوی، اس کے لیے کچھ نہ کچھ دنیاوی نقصان اور ضرر پہنچے گا. مثلا مثال کے طور پر انسان
रात को घर में झाड़ू सफाई नहीं करना चाहिए, मकरूह है शरीयत में। शरीयत में मकरूह है, इसका माना है यानी इसके नतीजा दुनिया में जाहिर होगा, क़यामत में कुछ नहीं होगा। यानी दुनिया में अगर रात को घर में झाड़ू करें तो गरीब हो जाएगा इंसान, फ़कीर बेचारा हो जाएगा, यानी कुछ न कुछ रोज़ी कम हो जाएगा। या मसलन खड़े होकर पायजामा पहनना मकरूह है, खड़े होकर पायजामा पहनना मकरूह है, उसमें भी मसालेह है, अल्लाह ताला ने हर चीज़ में मसलहत। इन चीज़ों को तकलीफ शरई कहते हैं। तकलीफ शरई पांच किस्म के हैं, या वाजिब है, या हराम है, या मुस्तहब है, या मकरूह है, या मुबाह है। ये पांच चीज़ों को इंसान के अंजाम देने की चीज़ें, अंजाम न देने की चीज़ों के ऊपर आ जाता है। कब आ जाता है? जब इंसान मुकल्लफ बन जाता। मुकल्लफ का माना मैंने कह दिया, बालिग आकल हो, इंसान बालिग हो जाए और अकल भी बजा हो। अगर पागल हो तो उसके ऊपर कोई तकलीफ़ नहीं है, पागल पागल जानवरों की तरह है, उसके ऊपर तकलीफ नहीं, अल्लाह माफ़ कर देता है। लेकिन इंसान के पास अकल है, अकल है, यकीनन उसके ऊपर तकलीफ़ है। अल्लाह ने बेकार जानवरों की तरह इंसान पैदा नहीं किया, बल्कि इंसान के ऊपर ये तकलीफ़ात मुकर्रर किया। अल्लाह ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बना दिया। क्यों अशरफुल मखलूकात बना दिया? अशरफुल मखलूकात का माना है इंसान तरक्की कर सकता है, बाकी जानवर तरक्की नहीं कर सकता है। इंसान मसलन पहले ज़माने में गारों में ज़िंदगी करते थे, पत्थर से काट कर गोश्त खाते थे, सब्ज़ी खाते थे, मेवा खाते थे, उनके पास कोई सामान नहीं था। उसके बाद इंसान धीरे धीरे मकान बनाने लगे, फिर कसर बनाने लगे, कसर में महलों में रहने लगे, अजीब अजीब सामान बनाए, चाकू बनाए, फिर बंदूक बनाए, फिर तोप बनाए, फिर रॉकेट बनाए, हवाई जहाज़ बनाए। ये है इंसान। इंसान ने किस चीज़ के ज़रिए ये सब बनाए? अकल के ज़रिए, क्योंकि अल्लाह ने वो कीमती जो हर इंसान में डाल दिया, इंसान ये सब कर सकता है। ये सब दे के अल्लाह ने इस कीमती जौहर को इंसान में डाल के यूं ही जानवरों की तरह छोड़ देगा? नहीं, यकीनन उसके बाद तकलीफात अल्लाह इस इंसान पर मुकर्रर करेगा। यानी अगर ये चीज़ें जो अल्लाह ने मुकर्रर किया, नमाज, रोज़ा, हज, जहाद, अखलाक, आदाब, इंसानी तौर तरीक़ा, रफ्तार, किरदार, ये सब अच्छे तरीके से अंजाम देना इंसान के ऊपर वाजिब है। उनमें से एक चीज़ ये तकलीद हो, जिसके बहस में हमें तकलीद, इंसान जब बालिग आकल हो जाए, जब इंसान बालिग हो जाए या आकल हो जाए, आकल तो बचपने से अकल मुकम्मल नहीं होता है, जब इस हद तक पहुँचे तो इंसान का अकल मुकम्मल हो जाता है, इसलिए अल्लाह ताला ने तकलीफ़ उसके ऊपर बार की। तो इंसान जब बालिग अकल हो जाए, यानी 15 साल में लड़का, 9 साल में लड़की बालिग अकल हो, तो अल्लाह ताला उनके ऊपर यह अहकाम बार करता है, यानी उसके ऊपर वाजिब करार देता है नमाज पढ़ना, रोज़ा रखना, हज करना, जिहाद करना, अम्र बिलमारूफ नहीं अनिल मुनकर, तवल्ला तबर्रा, जो फ़ुरूए दीन है, उसूल दीन अकायद है, एतिकाद रखना चाहिए, यकीन रखना चाहिए कि अल्लाह एक है, वो आदिल है, इंसाफ करने वाला है, जुल्म नहीं करता है, और तौहीद व नबुव्वत है। अल्लाह ने 1,24,000 अनबिया भेजे गए, उनमें से सबसे पहले हजरत आदम नबी है, आखिर में हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम नबी है। तो ये अनबिया अल्लाह ने लोगों के हिदायत के लिए भेजे गए। अब अनबिया के बाद हर नबी के जानशीन अल्लाह ने मुकर्रर किया। गालिबन अनबिया के जानशीन 12 थे, तारीख में है, मैंने पढ़ा है, लेकिन ये मौका नहीं है। तो अनबिया के औसिया, उसके बाद नबूवत के बाद इमामत, जो नबी के वजीफ़ा को, शरीयत को कायम रखने के लिए, हिफाजत करने के लिए जानशीन मुकर्रर किया।
शारे कहते हैं, अल्लाह और रसूल को नबी को शारे कहते हैं, मुशर्रे कहते हैं, यानी शरीयत मुआयन करने वाला, शरीयत मुआयन करने वाला है। लेकिन हाफिज़ शरीयत कौन है? हाफिज़ शरीयत मासूमीन, इमाम हाफिज़ शरीयत है, इमाम के बाद उलमा, उलमा हाफिज़ शरीयत है। इन सब को जानना, उसके बाद इमामत के बाद, इमामत के बाद क़यामत, मसलन क़यामत, इंसान दुनिया में पैदा हो गया, दुनिया के बाद और एक दिन आएगा इंसानों के लिए, हिसाब व किताब होगा, अच्छे अमाल के अच्छे जज़ा मिलेगा, बुरे अमाल के बुरी जज़ा मिलेगा। फ़मैया अमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरा वमैया अमल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रा, यानि ज़र्रा बराबर खैर करे तो उसी की जज़ा मिलेगी, ज़र्रा बराबर शर करेगा, गलत काम करेगा, मासियत करेगा, उसकी जज़ा मिलेगा। ये कुरान की आयत है। बस इंसान मुकल्लफ़ बन जाए, मुकल्लफ़ बन जाए तो सबसे पहले वाजिब है तकलीद करना। तकलीद सबसे पहली तकलीफ है इंसान के लिए। अगर तकलीद न करे उसके अमाल इबादत कबूल नहीं है, बातिल है। हर मर्जा तकलीद, हर आलिम, हर बुजुर्ग जो हमारे हिदायत करने वाला है, हमको राह हिदायत की तरफ ले जाने वाले हैं, गुमराही से निकालने वाले हैं, मराजा तकलीद बुजुर्गान उलमा है। यह उलमा ऐसे नहीं है जब हमारे सामने जो मजलिस पढ़ने वाले या इसी तरह नमाज पढ़ने वाले हमारे सामने है, इसी तरह मामूली नहीं है। ये आसमान फकाहत के रोशन सितारे हैं मराजा तकलीद उलमा, आसमान फकाहत के रोशन सितारे हैं। अल्लाह ने इनको दी है, हज़ारों तुल्लाब इल्म पढ़ते हैं नजफ में और कुम में, उनमें से 10 या 20 कामयाब हो जाते हैं, मर्जा बनते हैं। वो किस तरह मर्जा बनते हैं? इसी तरह की बचपने से जब किताबें पढ़ते हैं वो लोग मशहूर होते हैं, फलान तालिब इल्म मशहूर है पढ़ने में, वो अच्छा है, ज़हीन है, यानि फौकुल आदा जिसके पास इस्तेदाद हो वो मर्जा बन जाता है। मर्जा मामूली नहीं है, मर्जा मामूली नहीं समझना। इसलिए ऐसे शख्स को अपने रहनुमा बनाना, अपने अहकाम दीन को लेने के लिए जब हम मुकल्लफ हैं, अल्लाह ने हमारे ऊपर ये अहकाम वाजिब करार दिया है, वो कहाँ से ले ले? हम जानवरों की तरह नहीं है, क्योंकि अल्लाह ने हमको अकल दी है। अल्लाह ने अकल दी, जानवर तरक्की नहीं कर सकता, इंसान इंसान तरक्की करता है, जो सामने है तारीख में है, मौजूद है, हर हर एक किताब में है। इंसान पहले इस तरह ज़िंदगी करता था, अभी इस तरह। लेकिन जानवर, चिड़िया को आप देखो, कबूतर को देखो, हज़ार साल पहले इसी तरह घोंसला बनाते थे, वो भी अभी भी ऐसा ही है। ये है, ये भी अल्लाह का मखलूक है, लेकिन उसमें अल्लाह ने ऐसा शऊर दिया, उसके नस्ल को बाकी रखने का शऊर, नस्ल बाकी रख सकता है, तरक्की नहीं कर सकता है। बस इंसान भी बेकार अल्लाह ने पैदा नहीं किया। इंसान इंसान किस लिए पैदा किया? वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, कुरान में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, हमने इंसानों को और जिन्नात को पैदा नहीं किया मगर मेरे मारिफत के लिए, यानि अल्लाह के मारिफत हासिल करने के लिए। अल्लाह के मारिफत किस तरह हासिल हो जाता है? उनके बताए हुए अहकाम पर अमल करने से। अल्लाह ताला के मारिफत इस तरह हासिल हो जाता है, वाजिबात पर अमल करे, मुहर्रमात को तर्क करे और मुस्तहबात पर अमल करे, मकरूहात को तर्क करे, अच्छे अखलाक से मुज़य्यन हो जाए, बुरे अखलाक को अपने से दूर करे इंसान। पर सबसे पहली तकलीफ इंसान को तकलीद है। तकलीद हर इंसान के ऊपर वाजिब, हर बालिग आकल के ऊपर, हर मर्जा आलिम बुजुर्ग जिनको मैंने ताबीर किया आसमान फकाहत के रोशन सितारे, इन्होंने अपने रसाले आमलिया में के इब्तिदा में लिखते हैं, अमलुल आमी बिला तकलीद बातिलुन, आम लोगों
का अमल तकलीद के बगैर बातिल है। तो आम लोग कौन है? आम लोग या जाहिल मुतलक है, कुछ भी नहीं जानता है शरीयत के मसाइल, न रिसाले में देख के पढ़ सकता है या न किसी आलिम से, अपने महल्ले के आलिम से पूछता है, न मर्जे तक दस्तरस है। ये एक जाहिल। दूसरे जाहिल पढ़े लिखे हैं, कुछ जानते हैं, रिसाले आमलिया जानते हैं और किताबें, कुछ किताबें पढ़े हैं, लिखे हैं, जानते हैं, मजलिस पढ़ते हैं, दर्स देते हैं, नमाज जमात पढ़ाते हैं, लेकिन मर्तबे इज्तिहाद तक नहीं पहुँचे, मर्तबे इज्तिहाद तक नहीं पहुँचे। ये भी आमी है, इसको भी तकलीद करना चाहिए, तकलीद करना चाहिए, इसको भी आमी कहते हैं। जैसे कि मुश्तहिद लिखते हैं, अमलुल आमी बिला तकलीद बातिलून, आम इंसानों का अमल तकलीद के बगैर बातिल है। ये शख्स भी है, खुद को आलिम समझता है, लोग भी इसको आलिम समझता है, तो इसको भी तकलीद करना चाहिए। बस इंसान अल्लाह ताला के इन वज़ाइफ से निकलने के लिए अल्लाह ने इंसान को अक्ल दी है, इसी अक्ल की वजह से इंसान मुकल्लफ हो गया। इन अक्ल की वजह से इंसान के ऊपर ये अहकाम अल्लाह ने मुकर्रर किया, इनसे इस ज़िम्मे से खारिज होने के लिए या मुश्तहिद होना चाहिए खुद। यानी खुद मुश्तहिद किसको कहते हैं? अहकाम शरीयत मदारिक मुकर्रा से इस्तिनबात करके खारिज करना मुमकिन हो, यानि मदारिक शरईया, मदारिक शरईया किताब व सुन्नत व अक्ल व इजमा, ये चार चीज़ें अदिल्ले शरईया चार हैं। इन चार अदिलों के जरिए हुक्म शरई साबित कर सकता हो, हुक्म शरई भी तकलीद से लेकर दियात, आखिरी फिक्के अहकाम के आखिरी बात दियात है, मीरास दियात तक हर मसले को अदिल्ले शरईया या किताब के जरिए, कुरानी आयात के जरिए साबित करना चाहिए। अगर आयात मौजूद है, रिवायत की नौबत नहीं आती, सुन्नत की नौबत नहीं आती, आयात से साबित करें। अगर कुरानी आयात से साबित ना हो सके तो मासूम के कौल से, पैगंबर और मासूमीन के कौल से साबित करना। अगर मासूम का कौल भी नहीं है, इजमा से साबित करना। इजमा हम इमामिया फ़िक्ह इमामिया में इजमा का मकसद क्या है? इजमा यानि एक दौर के ज़माने के तमाम उलमा एक हो जाए, एक मसले पर इत्तेफाक हो जाए। इत्तेफाक होने से भी हुज्जत नहीं है ये हमारे नज़दीक। इत्तेफाक होना कशफ करता है मासूम भी इनके साथ है, यानि हमारे पर्दे के पीछे हमारे इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ मौजूद है हमारे हिदायत करने के लिए। हम अगर रास्ते से निकल जाते हैं, गुमराह ही की तरफ जाते हैं, फौरन इमाम किसी के दिल में डाल देते हैं किसी आलिम के, ये मसला ये नहीं है, ये है। अगर रिवायत मासूम, पैगंबर इस्लाम की रवायत, मासूमीन की रवायत न हो तो इजमा से साबित हो जाती है। अगर ये तीन दलीलें मौजूद नहीं हैं, तीनों दलील किताब में से कोई दलील नहीं है और सुन्नत में से कोई दलील नहीं है इस मसले के लिए, और इजमा भी नहीं है, इजमा फुकहा भी नहीं है इस पे, इजमा फुकहा भी नहीं है, तो अकल का हुक्म जारी करेंगे। फिर अकल की नौबत आएगी, अगर अकल जिसको बताया वही हुक्म शरा है। मा हकम बिहिल अकल हकम बिहिल शर, जिस चीज़ पे अकल हुक्म करे वो शरीयत भी हुक्म करेगा, जिस चीज़ पे शरीयत हुक्म करे अकल भी उसके मुताबिक हुक्म करेगी। तो ये चार दलीलों से तमाम मसाइल शरईया अगर साबित कर सकते हैं, तमाम मसाइल शरईया साबित कर सकते हैं, उसी को मुश्तहिद कहते हैं, उसी को मुश्तहिद कहते हैं। अगर या मुश्तहिद होना चाहिए, मुश्तहिद खुद अपने वजीफा अल्लाह के तकलीफ को अंजाम देगा, या मोहतात होना चाहिए, या मोहतात होना चाहिए यानि एहतियात करना चाहिए तमाम मसाइल में। एहतियात करने के लिए क्या ज़रूरत है? एहतियात करने के लिए इस दौर में जितने भी उलमा हैं, मसलन 20 है 30 है, उन
उलमा की राय हासिल करना पड़ेगा, एहतियात करने वाले इंसान को हासिल करना पड़ेगा, कहाँ से तहारत से लेकर दियात तक या तकलीद से लेकर मीरास दियात तक के हर एक एक मसले में इस मुश्तहिद की राय उस मुश्तहिद की राय तमाम मुश्तहिदीन की राय हासिल करो फिर एहतियात करो। उसमें उन तमाम राय जमा करने के बाद जिस राय में ज़्यादा एहतियात है उस पर अमल करो। ये भी एक इंसान मेरी तरह मामूली इंसान का काम नहीं है, बड़े आलिम होना चाहिए और अवलन समझ लें उनके अकवाल, अरबी लफ्ज़ समझ लें, उसके बाद तमाम अकवाल पर हावी हो जाए और हाफिज़ा इतना कवी हो, तमाम उलमा के राय उनके अकवाल जहन में रखे, तो फिर उसके बाद एहतियात करें। बस एहतियात भी हर आमी का काम नहीं है, एहतियात भी हमारा काम नहीं है, मुश्तहिद भी हमारे पास नहीं है, हम मुश्तहिद नहीं हर एक मुश्तहिद। हजारों तलाब दर्स पढ़ते हैं नजब में कौम में, फिर उसमें से महदूद 10-20 मुश्तहिद बन जाते हैं, वो भी या अरब में से मुश्तहिद बन जाते हैं या ईरान में से मुश्तहिद बन जाते हैं, बाकी ममालिक से तो मुश्तहिद बनते नहीं हैं, पता नहीं क्या वजह है। अभी अभी एक शेख बशीर साहब मुश्तहिद बन गए हैं, वो पाकिस्तान के हैं। तो मुश्तहिद बनना भी मुश्किल है हमारे लिए, एहतियात करना भी मुश्किल है। कुछ मसाइल में यकीन हासिल करने से भी अमल कर सकते हैं, यकीन मुनहसिर है ज़रूरियात दीन में। ज़रूरियात दीन किसको कहते हैं? वो मसाइल जो कोई भी इंसान उससे इनकार ना हो, मसलन नमाज वाजिब है, रोज़ा वाजिब है, हज करना वाजिब है, लेकिन नमाज के फ़रियात छोटे मसाइल कोई नहीं जानता है, उनको ज़रूरियात नहीं कहते। यानी अल्लाह ने नमाज वाजिब करार दिया हमारे, इसमें तकलीफ ज़रूरी नहीं है, इसको ज़रूरियात कहते हैं। अगर यकीन है यकीनियात पर अमल कर सकते हैं इंसान। अब रह गया चौथा तरीक़ा, चौथा तरीक़ा वो है तकलीद। हम मुश्तहिद भी नहीं बन सकते हैं, हम एहतियात भी नहीं कर सकते, यकीनात यकीनियात मुनहसिर है दो चार मसाइल में, बस तकलीद करना चाहिए। अगर तकलीद न करें अमलुल आमी बिला तकलीद बातिलुन, आम इंसान का अमल तकलीद के बगैर बातिल है। तो तकलीद के बारे में इमाम हसन अल-अस्करी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन कान मिन अल-फुकहा यसाइनन लिनफ्सिही हाफिज़न लिदीनिही और मुतीअन लिअम्र मौलाह मुखालिफन लिहवा फलिलअवाम अन युक़लिदूहु। जो शख्स फुकहा में से यानि बड़े मुश्तहिदीन जो मदारिक शरईयत से इज्तिहाद हासिल करे, मुश्तहिद हो जाए, उनकी तकलीद करे, वो मुश्तहिद भी हाफिज़न लिदीनी मुतीअन लिअम्र मौला मुखालिफन लिहवा अपने ख्वाहिशात के मुखालिफ हो, मौला के इताअत करने वाला हो, गुनाह न करता हो, ऐसे मुश्तहिद। हम मुश्तहिद हो, हम अल्लाह के इताअत करता हो, हम मुखालिफ हवा ख्वाहिशात पीछे रखता हो, ख्वाहिशात के पीछे न जाता हो, फलिल अवाम अवाम के लिए ज़रूरी है, ऐसे मुश्तहिद की तकलीद करें। जो शख्स तकलीद नहीं करता है वो इमाम हसन अल-अस्करी को नहीं मानता है और इमाम हज़रत हुज्जत अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ को भी नहीं मानता है। ऐसे लोगों को हक नहीं है कि हम इस्नाअशरी है, जो तकलीद नहीं करता है, तकलीद से गुरेज करता है, आवाम को बहकाता है, आवाम को धोखे में डालता है, तकलीद मत करो, तकलीद को गुलामी कहते हैं, ऐसे लोग को ये हक नहीं है, हम इस्नाअशरी है। इमाम ज़माना ने भी इरशाद फरमाया है, वो मुअतबर किताबों में मुअतबर एहतिजाज तबरसी में है ये रवायत, मन कान मिन फुकहा साइनन लिनफ्सी हाफिज़न लिदीनी एहतिजाज तबरसी मुअतबर किताबों में से है। दूसरी रवायत जो इमाम ज़माना से मनकूल है, अम्मल हवादिस अल-वाक़िअतु फ़र्जिउ फ़ीहा इला रुवात अहादीसना फ़इन्नहुम हुज्जती अलैकुम कमा अन्नी हुज्जतुल्लाहि अलैकुम। यानि वो हवादिस इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम और इमाम ज़माना दोनों चूँकि ग़ैबत कुबरा करीब है, ग़ैबत कुबरा में आम इंसानों के वजीफ़ा बयान कर रहे हैं। ये
غیبت کبریٰ میں عام لوگوں کے لیے فقہا کی تقلید کرے, اور فقہا میں سے ایسے فقہا من کان من الفقہ جو دین کے حفاظت کرتا ہو, گناہ نہ کرتا ہو, ہوا و حوث کے مخالفت کرتا ہو, ایسے فقی کے یعنی جامع شرائط فقی کے تقلید کرے. اور امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف نے ارشاد فرمایا, منقول ہے جناب صدوق جو مشائخ الثلاثہ میں سے جو شیعہ مذہب کے بنیادی چار کتابیں ہیں ان میں سے ایک مؤلف جناب شیخ صدوق ہے, شیخ صدوق کمال الدین و تمام النعمہ اس کتاب میں فرمایا ہے کہ اما الحوادث, امام زمانہ نے فرمایا اما الحوادث الواقعۃ فارجعوا فیها الی رواۃ احادیثنا, اس کے بعد کوئی حادثہ کوئی واقعہ حالات اگر دنیا میں ہو جائے اس میں رجوع کرو ہمارے روایتوں کو نقل کرنے والوں کی طرف, روایت کی طرف نہیں ہے جو اخباری بن جائے, اخباری غلط معنی کر کے اخباری بن جاتے ہیں, الی رواۃ احادیثنا, امام نے فرمایا ہمارے حدیثوں کو روایت کرنے والے راوی لوگ علماء تھے, جاہل نہیں ہوتے ہیں راوی, راوی بھی علماء ہوتے ہیں, ہزار حدیث, دس ہزار حدیث, ایک لاکھ حدیث یاد رہتے ہیں معصومین کے, ایسے عام آدمی نہیں ہوتا ہے, ان کی طرف رجوع کرے. رواۃ احادیث سے مراد وہی فقہا ہے, وہی علماء ہے. امام نے کیا فرمایا, وہ لوگ میری طرف سے حجت ہے تمہارے اوپر, یعنی ان لوگوں کے بعد تمہارے اوپر حجت ہے, ان لوگوں نے جو بتایا پیغمبر کی طرف سے اماموں کی طرف سے وہ حجت ہے, اس پر عمل کرنا چاہیے, جیسا کہ میں تمہارے اوپر اللہ کی طرف سے حجت ہے. یقیناً تقلید ایک ایسی چیز ہے ہم تقلید کرنے والوں کے لیے جو شیعہ اثنا عشری امامیہ قوم تقلید کرتے ہیں, یہ تقلید اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بڑی نعمت ہے, بڑی نعمت ہے ہمارے لیے, اللہ کی جو تکالیف ہمارے اوپر واجب قرار دیا ہے ان سے نکل آنے کے لیے ایک ہماری یہ بڑی نعمت ہے. اگر ہمارے رہنمائی کرنے والا بزرگ علماء مراجع تقلید اگر نہ ہوتے ہم باقی جانوروں کی طرح رہ جاتے, جیسا کہ باقی جانور کھاتے ہیں پیتے ہیں مر جاتے ہیں ختم ہو جاتے ہیں, لیکن انسان ایسا نہیں ہے. پہلے سے میں نے بتا دیا انسان اللہ نے اشرف المخلوقات بنا کے بھیجا, اور اس انسان پر بڑی عظیم تکلیف بھی مقرر کیا ہے, وہ اللہ کے احکام شریعت ہے. ان احکام شریعت کو بہر طور ہم کو انجام دینا ہے. اب ان کو انجام دینے کے لیے ہم یا مجتہد بننا پڑے گا, یا ہم احتیاط کرنا پڑے گا, یا ہم مقلد محتاط بننا پڑے گا. محتاط یعنی احتیاط بھی ہمارے بس میں نہیں ہے, ہر انسان مجتہد بھی نہیں بن سکتا ہے, اور منحصر ہے عام لوگوں کے لیے, عامی کے لیے, جو مجتہد ہر رسالہ عملی کہتے ہیں ہر عامی پر تقلید واجب ہے, یعنی اگر تقلید نہ کرے تو اس کے عمل باطل ہے. ان تین چار راستوں میں سے ایک کو اختیار کرنا, باقی راستے ان کے لیے نہیں ہو سکتا ہے, ممکن نہیں ہے, یا بعض افراد کے لیے ممکن ہے مجتہد بننا, احکام شریعت ان کے مدرک سے ثابت کرنا, ادلہ اربعہ کے ذریعے ثابت کرنے کے لیے ہزاروں طلاب پڑھنے کے بعد ایک منحصر اشخاص, اس دن بھی ہم نے بتایا منحصر اشخاص مجتہد بن جاتے ہیں, ان میں سے سو ایک سو ایک ہزار مجتہد مرجع بنتے ہیں, اس میں سے آٹھ دس. اور یہ مراجع کو تقلید کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جن کو اپنے علم کے ذریعے ادلہ اربعہ کے ذریعے احکام شریعت ثابت کر سکتے ہیں, ان کو تقلید کی ضرورت نہیں. لیکن ہم عامی, عامی سے مراد ہر وہ شخص ہے جو درجہ اجتہاد تک نہ پہنچے یا جاہل محض ہو, لیکن جاہل محض کو بھی اللہ نے عقل دی ہے,
जब अकल दी है, इस अकल के साथ मसूलियत भी है, कुछ करना है अल्लाह के लिए। ये सब करने के लिए ये तकलीद एक बड़ी नेमत है हमारे लिए। एक आदमी मुगल मस्जिद में, मस्जिद ईरानियान में मेरे पास आए मसला पूछने। वो हमेशा साथ में रहते थे, बातचीत थे और नमाज भी मेरे पीछे पढ़ते थे। बाद में वो आके मसला पूछा, मौलाना फलान मसला क्या है? मैंने बोला, पूछा पहले आप किसकी तकलीद करते हो? तो उन जनाब ने फरमाया, मैं ये ग़ुलामी काम नहीं करते हैं। यानी उसने सोचा ये तकलीद ग़ुलामी है। तकलीद ग़ुलामी नहीं है, इन्होंने बेवकूफ़ी की ये बात बोली। तो तकलीद अल्लाह की तरफ से एक नामत है, क्योंकि हम जानवर नहीं हैं, हम इंसान हैं, हम अशरफ मखलूक़ात हैं। इसलिए उन अहकामात इलाही को अंजाम देने के लिए ज़रिया है ये आसमान फ़क़ाहत के रोशन सितारे, ज़रिया है हमारे ज़िम्मे में जो अल्लाह के अहकाम हैं उनको अंजाम देने के लिए। तो तकलीद बड़ी नियामत है, तकलीद हमको करना है। जो लोग तकलीद नहीं करते हैं, जो लोग तकलीद नहीं करते हैं वो शिया इसनाशरी नहीं है। मैंने उस दिन के बयान में कहा, वो इमाम हसन अल अस्करी अलैहिस्सलाम और उनके फर्जंद इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ के मानने वाले नहीं हैं, क्योंकि उनके कौल, जो रिवायत तफसील से मैंने नकल की, उनके कौल को नहीं मानते हैं। अब मानने वालों के लिए तकलीद किसके करना चाहिए? जो लोग तकलीद करते हैं, तकलीद करने के लिए शर्त है आलिम के, मुश्तहिद के, यकीनन कुछ शराइत है उसमें, उसमें रिसाले आमलिया में ज़िक्र है। हर इंसान अभी अरबी में, फ़ारसी में, इंग्लिश में, हिंदी में, गुजराती में रिसाले आमलिया मौजूद है, उसमें जाके देखे मर्जा तकलीद के शराइत क्या है। उसमें से एक शर्त है, वो इसनाशरी, शिया इसनाशरी होना चाहिए। अगर शिया इसनाशरी ना हो उसकी तकलीद नहीं कर सकते हैं। तो जो लोग किसी को मानते हैं, ये मसलन अखबारी लोग जो तकलीद नहीं करते हैं, यकीनन एक आदमी को मानते होंगे, उस मानने वाला आदमी शिया इसनाशरी नहीं है। हर मर्जा, हर फकीह शर्त करते हैं मर्जा तकलीद शिया इसनाशरी हो, बालिग हो, आकल हो और बाकी शराइत इलम में सबसे ज़्यादा हो, या सबसे आलम हो, या सबसे ज़्यादा इलम रखने वाला हो। आलम अगर हो तो सब उसी की तकलीद करना चाहिए। अगर किसी दौर में आलमियत साबित हो गया तो उस आलम की तरफ रुजू करना वाजिब है सब के ऊपर। अभी कुछ बेवकूफ़ लोग तकलीद और तबलीग करने के लिए आते, कहते हैं कुछ मराजिया या रहबर मुअज़्ज़म जम्हूरी इस्लामी ईरान हज़रत आयतुल्लाह ख़ामनाई को कहते हैं आलम है, आलम है, उस उनकी तकलीद करना वाजिब है। ये बेवकूफ़ी बात है। ख़ुद आयतुल्लाह ख़ामनाई ने जब रहबर बन गए, ख़ुद बयान दिया था, हमसे बड़े बड़े बुज़ुर्ग लोग कौम में मौजूद हैं और उनका बयान भी मैंने ख़ुद सुनी। और जनाब शहीद सैयद मोहम्मद बाकर हकीम के बयान से भी, ईरान से उस वक्त नशर हो गया था। तो जब इमाम खुमैनी का इंतकाल हो गया तो हज़रत सैयद मोहम्मद बाकर हकीम ने फरमाया, आज से रहबर और मुकल तकलीद में मर्जा में जुदा हो गया। यानी जब तक इमाम खुमैनी थे मर्जा भी वही थे और रहबर भी वही थे, लेकिन आयतुल्लाह ख़ामनई जब रहबर बन गए तो अब मर्जा नहीं है, सिर्फ रहबर है। अब मर्जा भी हो गया हो, लोग तकलीद करते हैं, कोई माना नहीं। आजकल आलमियत साबित नहीं है, किसी एक मुश्तहिद की आलमियत अगर साबित हो जाए सब उनकी तकलीद करना चाहिए, लेकिन आलमियत साबित नहीं है। तकरीबन 10-12 मुश्तहिदीन हैं, मुकल्लत है, जिनकी तकलीद हो रही है, तो आलमियत साबित नहीं है। अगर कोई भी बोले फलान मुश्तहिद आलम है इस ज़माने में, वो बेवकूफ़ी बात है। आलमियत साबित होने के लिए दूसरे
मुश्तहिदीन भी अकरार करना चाहिए हम सबसे ये ज़्यादा इल्म वाले हैं। मसलन मरहूम जनाब सैयद अबुल हसन इस्फहानी रहमतुल्लाह, उनके ज़माने में सब कहते हैं वो आलम दौरान थे। जनाब सैयद अबुल हसन इस्फहानी उनके ज़माने में वो इराक में थे, नजफ में थे, आलम थे। उनके ज़माने में किसी की तकलीद नहीं हो रही थे, तमाम इराक ईरान दुनिया शियत में सब उनकी तकलीद करते थे। जब उनकी तकलीद करते तो हम उनको आलम कहते हैं। तो उनके बाद जनाब सैयद अबुल हसन इस्फहानी के बाद कोई भी आलमियत साबित नहीं हुआ, हो गया ऐलान हो गया, नशरियात निकले, बाज़ ने नशर किया आयतुल्ला खोई मरहूम आलम है, बाद दूसरे बाज़ ने उनके ख़िलाफ़ मरहूम इमाम खुमैनी के आलमियत का ऐलान किया। ये सब ऐसा ही हो गया, दुनिया में होता रहता है, लेकिन आलमियत साबित उस दौर में आयतुल्ला खोई की तकलीद हो रही थी, इमाम खुमैनी की तकलीद हो रही थी, और उसके बाद दूसरे भी ईरान में आगा बुरुजर्दी, इराक में मरहूम आगा हकीम, उस दौर में भी मरहूम आगा हकीम की तकलीद की हमने इब्तिदा में, मरहूम आगा हकीम मोहसिन हकीम रहमतुल्लाह अलैह ईरान में, मरहूम आगा सैयद बुरुजर्दी मरहूम थे। इसी तरह अभी इस ज़माने में बहुत से मराजع मौजूद है, इसलिए जो लोग कहते हैं फलान मरजع आलम है इसने गलत कहा है, तो इस ज़माने में देखना चाहिए। सबसे ज़्यादा मशहूर, सबसे ज़्यादा मोमिनीन तकलीद करते हैं, ऐसे मुश्तहिद की तकलीद करें। देखें दुनिया में, दुनियाई शियत में किस मुश्तहिद की तकलीद ज़्यादा हो रही है, बेहतर है हर मोमिन हर इंसान उनकी तकलीद करे। तो ये मुश्तहिद की तकलीद करने के बाद अब मसाइल मुश्तहिद से लेना चाहिए, मसाइल दीन कैसे ले लें, वो भी कई तरीक़े हैं मुश्तहिद से मसाइल लेने के, तरीक़े भी कई तरीक़े हैं। एक ख़ुद मुश्तहिद के ज़बान से सुने, आगा के ख़िदमत में गया और आगा ने फरमाया इस मसले का हुक्म ये है, इस मौजू का हुक्म ये है, हज्जत है। या ख़ुद आगा के पास नहीं पहुँच सकता है, दो आदिल किसको कहते हैं, ज़ाहिरन गुनाह करते हुए न देखे, तर्क नमाज नहीं करता है, तर्क रोज़ा नहीं करता है, झूठ नहीं बोलता है, वही आदिल है। चाहे आलिम हो चाहे आलिम न हो, दो आदिल मोमिन आपको बताए आयतुल्ला सिस्तानी का फतवा ये है, आपके लिए हज्जत है, इस पर अमल करे आप बरी उज़िम्मा हैं, यानी उसके बाद आपके ऊपर कुछ नहीं है। तो या ऐसे शख्स से फतवा, आगा के फतवा तलब करें कि जिस पर इत्मीनान हो, चाहे आलिम हो चाहे गैर आलिम हो, वो झूठ न बोलता हो, आदिल हो। एक शख्स से आगा के फतवा दरियाफ्त करें, उन्होंने फरमाया आगा का फतवा ये है, उस पर अमल किया, बड़ी उज़िम्मा है। बस ये तकलीद है, जैसे कि तकलीद करना हमारे ऊपर वाजिब है किसी बुज़ुर्ग मर्ज आलिम की, तो इसी तरह किसी आलिम अपने शहर के, ये भी जैसे कि तकलीद खुद उसूल दीन में से है, एक आलिम शहर या गांव के आलिम को मानना भी, एक को मानना वाजिब है, ये भी उसूल दीन में से है। अगर हम तकलीद का माना अमल से न करें, तकलीद इंसान अज़्म व इरादा करे किसी मर्जा के फतवा पर अमल करने के लिए, वो अमल करने को तकलीद नहीं कहते हैं, यानी अकीदा है। आज से मसलन जो शख्स अभी तक तकलीद नहीं करता है, वो इस तरह नियत करता है मैं आज से आयतुल्ला सिस्तानी की तो अहकाम उनके कहने के हिसाब से अमल करने में अहकाम के तय कर लूँगा, या ख़ुद अज़्म कर लूँगा, यकीन कर लूँगा, ये तकलीद है। यानी किसी मर्जा के फतवा पर अमल करने का अज़्म करना, ये तकलीद है, उसके बाद अमल आएगा। अगर इसी तरह सिर्फ अज़्म का माना तकलीद है, ये उसूल दीन में से है। और इसी तरह अब मर्जा नजफ में रहते हैं,
इराक में रहते हैं, तशरीफ रखते हैं या कुम में रहते हैं, हम कहाँ से उनसे हासिल करेंगे? किताब नहीं आती है, पढ़ा लिखा नहीं है, तो किसी आलिम शहर या आलिम बलद गाँव के उलमा में से एक को मानना वाजिब है कि उनसे अहकाम शरीयत दरियाफ्त करें। अगर इसको भी नहीं माना, किसी एक को भी नहीं माना, तो यकीनन ये जहालत है, वाजिब को तर्क किया। उसूली तौर पर एक आलिम को मानना है, कोई भी जैद को मान ले, आमर को मान ले, हसन हुसैन को मान ले, किसी को भी मान ले, एक आलिम को मानना वाजिब है शरअन, ताकि अहकाम शरीयत को मालूम करे, उस पर अपने ज़िम्मे में जो अहकाम शरीयत है उनको अदा करें। यह हो गया मर्जा से फतवा हम तक आने के लिए, वो मर्जा से फतवा, लेकिन हर एक शख्स से नहीं सवाल करना चाहिए। जिन पर इत्मीनान नहीं है, जिन पर भरोसा नहीं है, उस पर उसके बातों पे भरोसा नहीं है, उससे नहीं पूछ सकते हैं। ये मर्जा का फतवा है, दीनी काम है, आसान नहीं है, खेल नहीं है। तो मर्जा के फतवा हासिल करने के लिए अपने शहर के या अपने बलद के एक मोतबर आदिल शख्स को चुन ले, ताकि मर्जा के फतवा आपके हाथ आए, आप उसके हिसाब से अमल करें। तो तकलीद का ये माना हो गया और तकलीद का हिसाब हो गया, और तकलीद के किस तरह तकलीद करना चाहिए और जो तकलीद नहीं करते हैं वो लोग कैसे हैं, आज इंशाल्लाह यहीं पर हम इख्तिताम करेंगे। तकलीद के बहस ख़त्म हो गए, आइंदा दूसरे बहस शुरू करेंगे इंशाल्लाह। निगोर सोभ बहोरा हरीग आतश हिजरो हुजूर नातिग कुरान खुदा कुनात के बियाई खुदा कुनात के बियाई गुले हमीश बहोरा نوای نای نیستان زمین روشن باران خدا کند که بیایی خدا کند که بیایی